हर सुबह जब अलार्म बजता है तुम्हारे पास दो रास्ते होते हैं, या तो फिर से सो जाना या उस जिंदगी के पीछे भागना जो सिर्फ सपने में आती है। लोग कहते हैं तू किस्मत वाला है, मैं कहता हूँ मैं मेहनत वाला हूँ। किस्मत कोई जादू नहीं, वो एक आदत है, रोज उठने की, रोज कुछ सीखने की, रोज थोड़ा और आगे बढ़ने की। अगर तुम्हें अपनी कहानी बदलनी है तो सबसे पहले कलम उठाओ और लिखो, अब से मैं अपनी तकदीर खुद बनाऊंगा।